हाय दोस्तों, वेलकम बैक टू आवर चैनल। दिस इज योर बॉय शेख साद और आज मैं आपके लिए लेकर आ चुका हूँ स्नीजिंग प्रैंक। वीडियो में बड़ी धमाकेदार रिएक्शंस आई है, तो वीडियो को एंड तक देखो। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करो, जितना हो सकता है उतना शेयर करो। आपकी वीडियो लाइक करने से हमें मोटिवेशन मिलती है न्यू वीडियो बनाने के लिए। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को ऑल में क्लिक कर दो। तो मिलते हैं वीडियो के बाद। पानी है, पानी। छू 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 सॉरी भाई, ठीक है, करो ना ये देखो। मास्क पे पानी। सॉरी अंकल, किधर काळाचा टेस्ट पॉइंट व्हायला शिकायत नाही का? Achoo! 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 मजा करते हो भाई, मजा हो गया, मजाक खाए करो ना कैमरे में, ऐसा करो ऐसा। अरे पानी है, नहीं वो उड़ा, वो जान दे। अरे प्रैंक शूट करते हैं कैमरा लगे। सॉरी यार, अरे कोई बात नहीं, प्रैंक शूट है करो। हर वहाँ करो, यूट्यूब पे आएगा वो। नहीं यूट्यूब पे नहीं, अपन स्नैक वीडियो वाले यूट्यूब पे कहाँ आते हैं, अपन इतने बड़े नहीं है। स्प्रे प्रैंक करके सामने देखो कैमरा लग रहा है। उधर देखो प्रैंक चालू है, तो मजा क्या, पानी प्रैंक हो गया, मजाक था। थैंक यू गाइस वीडियो देखने के लिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक करो, जितना हो सकता है उतना शेयर करो और हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करके घंटे को ऑल में क्लिक कर दो। और हाँ, अगर आपको उसका सेकंड पार्ट चाहिए तो उसे कमेंट से भर दो। तो मिलते हैं नेक्स्ट प्रैंक में।